देखो मैंने पिंकी की तस्वीर बना दी। नालायकों, पिंकी के बच्चे की तस्वीर बनाओ वरना सबको गोली मार दूंगा। अरे लगता है पिंकी को बच्चा होने वाला है। चलो जल्दी से इसे हॉस्पिटल लेकर जाता हूँ। तुम डरना मत पिंकी, मैं यही हूँ। अरे जानू मुबारक हो, हमें एक प्यारी सी बेटी हुई है। चलो अब जल्दी से तुम सब अपनी अपनी तस्वीर दिखाओ। ठीक है, ये देखो मेरी तस्वीर। अरे नहीं मम्मी, ये तस्वीर तो मेरी नहीं है। चलो अब तुम्हारी बारी, लेकिन उससे पहले बेटा मुझे देखकर इग्नोर मत करना। मैं अपनी जान खतरे में डालकर तुम सबकी रक्षा करता हूँ। मेरे लिए वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। और बेटा जाते जाते कमेंट में जय हिंद लिखते जाना, ताकि मैं आगे भी ऐसे ही तुम्हारी रक्षा करता रहूँ। अरे वाह मम्मी, ये तो बहुत अच्छी है।